अस्सलाम वालेकुम। अगर आपके परिंदे खुराक कम खा रहे हैं तो उनको ये खुराक बना कर दें, हफ्ते में एक दफ़ा। ये 3 लाल मिर्चें हैं, इसके अलावा ये प्याज एक अदद, 3-4 डलियाँ लहसुन की, और उसके बाद आप इसमें डालेंगे ये अजवाइन है, अजवाइन इसमें शामिल करें। अजवाइन के बाद ये काली मिर्चें हैं, ये आपको नज़र आ रहे होंगे 10-12 दाने, ये भी इसमें शामिल करनी है। ये सौंफ और इसमें कलौंजी भी शामिल है। तो इसको अच्छी तरह आपने बारीक करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप